वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे ब्रांड न्यू इन्फिनिक्स हॉट 8 की, जो कि हमें पड़ा 6,999 का, अराउंड 7,000। सो लेट्स स्टार्ट। चलिए शुरू करते हैं। काफ़ी बढ़िया पैकिंग है। तो ये है हमारा ब्रांड न्यू फ़ोन, ब्रांडिंग है इन्फिनिक्स हॉट 8। इसके बाद देख लेते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में, जो कि है 5000 mAh बैटरी, बहुत ही अच्छा है। 6.52 इंच HD+ वाटर ड्रॉप डिस्प्ले, ट्रिपल रेयर कैमरा और डायरेक्ट साउंड मोड। फेस अनलॉक की फैसिलिटी मिल जाएगी, साथ में साथ फिंगरप्रिंट भी है विथ लेटेस्ट एंड्रॉयड 9 पाई, मेड इन इंडिया का बैच। और इसमें प्राइस आपका 9,000 है, दिसंबर मेड। ओके, यहाँ पे सील है। खोलते ही हमारे पास कुछ इस तरह का आता है। बहुत ही कूल लुकिंग सेट है, देख सकते हैं। ट्रिपल रेयर कैमरा, LED फ्लैश, फिंगरप्रिंट, और ये सामने से ऐसे 64 GB और 4 GB रैम के साथ है। कलर है इसका कॉस्मिक ब्लू। अभी मोबाइल को थोड़ा साइड में रखते हैं, देखते हैं इसके साथ साथ क्या क्या एक्सेसरीज हमको मिलता है। ओके, तो पहले है चार्जर, नॉर्मल चार्जर है, इसका डेटा ट्रैवलर, नॉर्मल माइक्रो USB है, ठीक है। साथ में मिल जाता है यूज़र मैनुअल और गाइडेंस वगैरह, थोड़े से पेपर वर्क्स, फाइल रखने के लिए ऐप्स का प्री इंस्टॉलेशन। तो साथ में मिलता है हम लोग को इसका प्रोटेक्टिंग केस और सामने में फ्रंट स्क्रीन गार्ड। काफ़ी कूल है, इसको हम लोग अटैच करके देख लेंगे। तो फ़ोन को एक बार सामने से ऊपर करके देखते हैं। काफ़ी बढ़िया कलर है, काफ़ी स्लिम है। यहाँ पे मिल जाता है वॉल्यूम रॉकर, पावर बटन और इधर में सिम ट्रे। ये इसका सिम इजेक्टर टूल। ओके, सिम और डेडिकेटेड माइक्रो USB के लिए भी स्पेस है, बहुत ही अच्छा है। स्पेस के लिए कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसको हम लोग बूट करके देख लेते हैं। तो ये हमारा सामने इंटरफेस आता है। इसके बाद इधर व्हाट्सएप सारे प्री इंस्टॉल्ड ऐप हैं, फेसबुक व्हाट्सएप के साथ। इधर में हमें बाकी सारे ऐप्स भी मिल जाते हैं विद गेम्स, गूगल, इंस्टाग्राम, सब कुछ है। देख लेते हैं इसके कैमरा के बारे में। काफ़ी ब्राइट है, अच्छा है। हमें काफ़ी सारे मोड्स मिल जाते हैं, ब्यूटी है, बॉक है, AR शॉट है, पैनोरामा है।
पैनोरामा, जिससे हम लोग कंटिन्यूस शॉट ले सके कोई भी लेंथी चीज़ का। अब इसका फ्रंट कैमरा काफ़ी बढ़िया है ब्यूटी मोड के साथ। ठीक है, इसके लिए आज इतना ही। थैंक यू एवरीवन, प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब।